ये आईसी हुआ। और जो अभी है दोस्तों ये थोड़ा छोटा आईसी है। यहाँ पर भी दे सकते हैं दोस्तों, लेकिन यहाँ पर होगा कि आपको 2 जंपर तब करना होगा। यहाँ पर भी आ गया और यहाँ तो आएगा ही दोस्तों। देखिए दोस्तों आवाज़ भी आ गया। तो एक बार फिर से डीकेपी रिपेयर में आप सबका स्वागत है दोस्तों। आज आपको बताने वाला है जियो 220 का दोस्तों रिंगर प्रॉब्लम। देखिए इसमें दोस्तों रिंगर का दिक्कत है, रिंगर कुछ भी आवाज़ नहीं आ रहा है दोस्तों। चलिए आपको चेक करा देते हैं दोस्तों। और दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, बगल का बेल आइकन दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो जब भी मैं डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन पहले मिले दोस्तों। देखिए दोस्तों इसमें रिंगर का कुछ भी आवाज़ नहीं आ रहा है दोस्तों। देखिए दोस्तों तो ये दिक्कत कहाँ से होता है दोस्तों, इस बारे में 2 वीडियो मैंने पहले भी बनाए दोस्तों। तो उसमें बिना आईसी का बताए थे दोस्तों, मतलब उसमें थोड़ा कम आवाज़ जाता था दोस्तों। लेकिन इसमें जो बनाएंगे दोस्तों इसमें मतलब जितना ओरिजिनल का आवाज़ रहता है उतना ही रहेगा दोस्तों। तो वीडियो में बने रहे दोस्तों। चलिए आपको दिखाते हैं दोस्तों करना क्या है। देखिए दोस्तों इसमें 2 आईसी वाला रहता है जियो 220 में। चलिए आपको दिखाते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों एक ये आईसी हुआ और जो अभी है दोस्तों ये थोड़ा छोटा आईसी है। देखिए और ये बड़ा आईसी है दोस्तों। तो कभी कारण किसी वर्ष मतलब किसी कारण से इस आईसी ख़राब हो जाए या टूट जाए चाहिए तो आपको बताएं दोस्तों। बिना आईसी का यहाँ से एक उठाना है, एक को स्पीकर का ग्राउंड करना है। तो आप कैसे वो वीडियो आप जाके डिस्क्रिप्शन में दे सकते हैं दोस्तों, मैं दे दूँगा वो वीडियो का लिंक। अभी आपको बताने वाले हैं यदि आईसी अब ख़राब है कि नहीं ख़राब है कैसे पता करें दोस्तों। देखिए दोस्तों पहले इसमें आपको वोल्टेज नापना होगा दोस्तों, क्योंकि कभी कभी जो एक कैपेसिटर है दोस्तों यहाँ पर आपको 3.5 वोल्ट आना चाहिए यहाँ पर। और इस कैपेसिटर के पास डीसी सप्लाई को 20% करना है दोस्तों और सेट को डीसी सप्लाई से ऑन करना है दोस्तों आपको। देखिए दोस्तों ऑन हो गया। उसके बाद आपको रीडिंग लेना है यहाँ पर। देखिए दोस्तों यहाँ पर नहीं आ रहा है और यहाँ पर भी नहीं आ रहा है दोस्तों। तो इसलिए दिक्कत है दोस्तों, ये रिंगर काम नहीं कर रहा है। देखिए यहाँ पर आना चाहिए दोस्तों, आप देख लीजिए यहाँ पर 3.5 वोल्ट आना चाहिए। देखिए यहाँ कुछ नहीं आ रहा है दोस्तों। देखिए यहाँ पर भी आना चाहिए 3.5 वोल्ट। तो आपको जंपर करना होगा दोस्तों। यहाँ से भी उठा सकते हैं, चाहे यहाँ से भी उठा सकते हैं। यहाँ से उठा के यहाँ दीजिए दोस्तों। और यहाँ से नहीं हो रहा है दोस्तों तो आप यहाँ से दीजिए, क्योंकि इस दोनों पॉइंट में 3.5 वोल्ट आएगा तभी एक्टिव होगा दोस्तों, मतलब रिंगर काम करेगा। उसके बाद नहीं होता है दोस्तों तो आपको आईसी को चेंज करना पड़ेगा या तो वही जंपर वाला ट्रिक को आजमाना होगा। तो वीडियो जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा दोस्तों। तो अभी इसका यहाँ वोल्टेज नहीं आ रहा, पहले मैं वोल्टेज दे के देखता हूँ दोस्तों। मैं अभी मोटा तार ही थोड़ा जोड़ रहा दोस्तों आपको दिखाने के लिए। आप पतला तार इस तरह भी जोड़ सकते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों मैं जोड़ के बताता हूँ। देखिए जो दोस्तों मैंने जोड़ लिया दोस्तों, आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी रख सकते हैं। यहाँ से इस पॉइंट में देना है दोस्तों, यहाँ कैपेसिटर है इस साइड में। यहाँ पर भी दे सकते हैं दोस्तों, लेकिन यहाँ पर होगा कि आपको 2 जंपर तब करना होगा। यहाँ से यहाँ भी देना होगा, यहाँ से यहाँ भी। तो आप एक ही दीजिए, यहाँ पर दीजिएगा तो इसमें भी चला जाता है दोस्तों 3.5 वोल्ट। और इसमें दीजिएगा दोस्तों तो इसमें नहीं आता है 3.5 वोल्ट, क्योंकि मैंने पहले चेक किए थे दोस्तों। तो इस तरह आपको जंपर करना है। और आपको ये पता नहीं है दोस्तों कि माइनस प्लस किधर, मतलब जो ग्राउंड होता है वो किधर है, इस साइड एंड इस साइड। जो बहुत भाई को पता नहीं होगा, न्यू भाई को तो बता देते हैं। आप मल्टीमीटर को बीप मोड में सेट कीजिएगा। उसके बाद एक को ग्राउंड में रख के इस तरह चेक कर लीजिएगा। देखिए इस साइड वाला आपका ग्राउंड है दोस्तों और इधर वाला प्लस पॉइंट है दोस्तों। अभी हम वोल्टेज दे के और उसके बाद देखते हैं दोस्तों कि वहाँ पर 3.5 वोल्ट दोनों में आया कि नहीं। अब वीडियो पसंद आए तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों। आप लोग का एक लाइक वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। वीडियो को लाइक क्या कीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पर भी आ गया और यहाँ तो आएगा ही दोस्तों।
इस पॉइंट में पहले नहीं था, अभी है। देखिए दोस्तों, यहाँ तो आएगा ही, यहाँ पर आ गया। और यहाँ जोड़िएगा दोस्तों तो यहाँ नहीं आएगा। मैंने चेक की तो आपको ही छोटी वाली कैपेसिटर के पास जोड़ना था। चलिए दोस्तों अभी हम देखते हैं दोस्तों। आप पतला तार दीजिएगा दोस्तों, मैं आपको चेक कराने के लिए खाली मोटा तार जोड़ दिया दोस्तों। अभी देखिए इसमें रिंगर बजेगा कि नहीं दोस्तों। नहीं बजेगा तो फिर हमको वही जम्फर दोबारा करना होगा दोस्तों, मतलब आईसी को निकाल के, या आईसी नहीं भी निकालिएगा तो भी वही, लेकिन उसमें कम आवाज़ होगा दोस्तों, इसमें आपका ओरिजिनल जैसा आवाज़ होगा। चलिए मैं भी थोड़ा वीडियो फास्ट करता हूँ। देखिए दोस्तों, आवाज़ भी आ गया, पहले कुछ भी नहीं था दोस्तों। क्योंकि मैं जब भी बनाता हूँ जेन्युइन वीडियो बनाता हूँ दोस्तों, टेस्ट कर लेता हूँ उसके बाद ही वीडियो बनाता हूँ दोस्तों, क्योंकि मैं फेक वीडियो नहीं बनाता दोस्तों। और दोस्तों आप लोग को किसी टॉपिक में वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं दोस्तों, मैं उसी टॉपिक में बनाने की कोशिश करूँगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, आपको रिंगटोन मैं सुना देता हूँ, इसमें अभी आवाज़ देगा, पहले नहीं देता था दोस्तों। चलिए, थोड़ा सा ओपन होने में भी टाइम लगता है दोस्तों। चलिए दोस्तों, देखिए दोस्तों, ये आवाज़ भी तेज़ है दोस्तों, सब कुछ ओके हो गया दोस्तों। तो आपको वीडियो कैसा लगा दोस्तों, कमेंट जरूर कीजिएगा, और कुछ भी पूछना हो तो कमेंट कर सकते हैं दोस्तों। तो इसी तरह वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। तो मिलते हैं कोई अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।